हेलो दोस्तों, स्वागत है आज के नए ब्लॉग में। और मैं जा रहा हूँ अभी सब्जी लेने। देखते हैं आज का सब्जी का रेट क्या रहता है। बने रहिए, आके देखते हैं। दोस्तों आज खाने के टाइम पे फाइनली मिल गए हैं। अभी बना है ये जीरा राइस और ये रात की सब्जी, और इस पे है थोड़ा सा दाल, ये चावल। और अभी का सब्जी अंजी दिखाना तो या गजब। मिलते हैं खाने के बाद। टाटा बाय। दोस्तों सुबह के 11 बज गए हैं। मेरा ऑर्डर भी कंप्लीट हो चुका है और ये ठंडा करने के लिए मोबाइल बहुत ज़्यादा हीट हो जा रहा है उसके लिए। और सोच रहा हूँ नया मोबाइल लूँ करके। आज 3 बजे तक निकलना है क्योंकि मैं गाँव जा रहा हूँ। और पता नहीं आज का सेल कैसा रहेगा क्या रहेगा। कल का तो ठीक ठाक ही था, बहुत बढ़िया था। और बने रहिए ब्लॉग में, देखते हैं आगे क्या होता है। दोस्तों दोपहर के 12:30 बज गए हैं और मेरा भी खाने का टाइम हो गया। मैं भी जा रहा हूँ खाना खाने। मिलते हैं खाने के बाद, देखिए क्या होता है। आज का तो वैसे भी सेल थोड़ा डाउन है और धूप बहुत तेज़ लग रहा है भाई। आज तो कूलर में पानी भी डाला हूँ। तो बने रहिए ब्लॉग में, आगे जाते हैं। 3 बजे तक मेरे को भी निकलना है। तो दोस्तों हम लोग जा रहे हैं अभी गाँव। और ये बंदर छुटका आ बिट्टू जाएगा, ये जाने के लिए तैयार है। देखें जाएगा। आएगा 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 आएगा। ये आकर बैठ गया बंदर। हेलो बोलो बेटा, हेलो। मिलते हैं आगे जाने के बाद। ये मेरी देर सास का कबर्ड है। आप देख सकते हैं यहाँ हर वैरायटी की साड़ी मिलेगी। और उनका थोपड़ा देखिए। वाह यार, गजब की लोकेशन है यहाँ।
पैर लगा में रखी हो। दोस्तों मैंने आज तक जो है सूर्यास्त ऐसे पहाड़ के आसपास नहीं देखा है, मतलब मैंने देखा ही नहीं है आज तक। और आपको दिखा रहा हूँ कितना सुंदर लगता है यार सच्ची में पहाड़ों के पास ऐसा सूर्यास्त। अरे बाप रे इतना खतरनाक। अभी 2 मिनट पहले कॉल आ गया यार, सूर्य मस्त दिख रहा था एकदम। अभी तो फिलहाल ये नीचे चला गया है और आगे पहाड़ है, बहुत सुंदर दिख रहा है। भाषा तुम्हारा कैमरा मैन गायब हो गया। कैमरा गायब है, उल्टा हाथ में पकड़ा है। आया बड़े बड़े सामान कहाँ है देख भाई। प्रेस प्रेस करना।